أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، سورہ نصر کا یہ درس ہے. سورہ نصر نازل ہونے کے اعتبار سے سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورت کہی جاتی ہے. پوری سورت نازل ہوئی اور سب سے آخر میں یہ سورت نازل ہوئی. کچھ آیتیں دوسری سورتوں کی ہے جو باقی رہ گئی تھی، وہ اس کے بعد بھی نازل ہوئی ہے، لیکن پوری سورت ایک ساتھ نازل ہوئی ہو تو سب سے لاسٹ سورہ اذا جاء نصر اللہ نازل ہوئی. یہ کب نازل ہوئی؟ مفسرین کے اس میں دو باتیں ہیں. کچھ مفسرین کا فرمانا ایسا ہے، اور وہ بھی روایتوں کی وجہ سے، کہ روایتوں میں یہ بات موجود ہے کہ یہ سورت نازل ہوئی فتح مکہ سے پہلے، اور کچھ روایتوں میں یہ ہے کہ یہ سورت نازل ہوئی فتح مکہ کے بعد. اصل میں اس کا جو مضمون ہے، اس میں جو بات ذکر کی گئی ہے، یہ دونوں کے حساب سے ہے. اس سورت میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے، جب اللہ کی مدد اور فتح مل جائے. دوسرا ترجمہ یہ بھی ہوگا کہ جب اللہ کی مدد آ گئی اور فتح مل گئی. ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا، اور آپ دیکھیں کہ لوگ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے، یعنی بہت سارا مجمع ایک ساتھ اسلام میں داخل ہو رہا ہے. جب آپ دیکھیں فسبح بحمد ربك واستغفر، تو اس وقت آپ اپنے رب کی حمد بیان کیجئے، اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے اور استغفار کیجئے. انہ کان توابا، اس لیے کہ بے شک اللہ جل شانہ یہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اور استغفار اور تسبیح جو کی جا رہی ہے اس کو قبول کرنے والا ہے. یہ سورت پاک کا ترجمہ ہے. اس سورت میں اللہ جل شانہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو مشن آپ علیہ الصلوۃ والسلام لے کر تشریف لائے تھے، اس مشن کی کامیابی کی بات کہی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب نبوت ملی اور آپ کو اللہ کی طرف سے حکم ملا کہ آپ اسلام کی تبلیغ کیجئے، لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑیے، لوگوں کو اللہ کا تعارف کرائے اور مخلوق کو خالق کے ساتھ جوڑیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محنت شروع کی مکہ المکرمہ میں. حکم یہ تھا کہ پہلے اپنے گھر والوں سے شروع کیا جائے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر والے اور خاندان والوں کو جمع کر کر کھانے کی دعوت کے ساتھ ان کو اسلام کی تبلیغ کی اور ان کو اللہ کا تعارف کرانا چاہا. لیکن جیسے جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام محنت کرتے جاتے تھے، تو چند لوگ جنہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات مانی اور آپ پر ایمان لائے اور آپ کا ساتھ دیا، ان کے علاوہ مکہ المکرمہ میں عمومی فضا یہ تھی کہ آپ کی مخالفت کی گئی، آپ کی بات نہ مانی گئی. اور صرف اتنا کہ بات نہ مانی اتنا نہیں تھا، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ستایا گیا، آپ کے ساتھیوں کو پریشان کیا گیا، مختلف قسم کی تکلیفیں پہنچائی گئی. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو حکم یہی تھا کہ اسلام کی راہ میں جتنی تکلیفیں پیش آئے اسے خوشی خوشی برداشت کرتے چلے جاؤ اور اپنے کام میں لگے رہو، یہ حکم تھا. چنانچہ مکہ المکرمہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت کے بعد جو 13 برس کی زندگی گزاری، اس کا
इसकी हाईलाइट कह ले या इसका खुलासा कह ले कि ये इस्लाम की मेहनत करते गए और साथ साथ में तकलीफें बर्दाश्त करते चले गए, किसी बात का रिएक्शन नहीं था इनके। फिर अल्लाह का हुक्म आया कि आप मक्कतुल मुकर्रमा को अलवदा कहो और मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत करके चले जाओ। पहले दो मर्तबा सहाबा की हिजरत हबशा की तरफ हुई, लेकिन यह आखिरी बार कि अब सहाबा को भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से इजाजत दी गई मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ चले जाने की, कि वहां ऐसे लोग मौजूद थे कि जो इस्लाम की इस मेहनत का साथ दे, नुसरत करे। इसलिए मदीना के लोगों को अंसारी कहा गया, अंसारुल्लाह यानी अल्लाह के मददगार, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के मददगार, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए मददगार, ऐसे लोग वहां मौजूद थे। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इजाजत दी और सहाबा एक एक करके मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ रुख करने लगे, हमेशा के लिए मक्का को अलविदा कहकर। फिर जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला तो आप अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के हुक्म से, इसलिए नहीं कि आप डर गए थे और मक्का छोड़कर जा रहे थे, और इसलिए नहीं कि नऊज़ुबिल्लाह तकलीफों की वजह से आप वहां से मायूस हो गए थे, अल्लाह का हुक्म मिला था कि अब आप मदीना चले जाए। आप अलैहिस्सलाम मदीना चले गए, वहां रहकर भी आपने मक्के की बस्ती को छोड़ा नहीं है, यानी वहां किसी तरह से इस्लाम फैल जाए और किसी तरह से मक्कतुल मुकर्रमा में, काबतुल्ला में अल्लाह का नाम लेने वाले कुछ लोग पैदा हो जाए, उसकी मेहनत आपने वहां से भी जारी रखी। लेकिन मदीनतुल मुनव्वरा पहुंचकर मेहनत की तरतीब और मेहनत की शक्लें कुछ अलग थी। चुनांचे अल्लाह जल्ल शानुहु ने मदीनतुल मुनव्वरा का आप अलैहिस्सलाम के जिंदगी का जो 10 साल दौर है, 10 साल आप अलैहिस्सलाम ने मदीना में रहकर जो मेहनतें की है, उस दौर के आखिरी हिस्से में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतेह मक्का का तोहफा दिया गया और मक्का फतह हुआ। और मक्का फतह होने के बाद फिर आनन फानन पूरा अरब का कबीला और पूरा अरब का जजीरा इस्लाम के अंदर दाखिल हुआ। जिस वक्त आप अलैहिस्सलाम फतेह मक्का के लिए अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह के इशारे से जा रहे थे कि अब मक्का फतह करने के लिए चलना है, अब वो हालात आए हैं कि अब हम चलेंगे मक्का फतह करने के लिए, तो 10,000 सहाबा के साथ आप अलैहिस्सलाम चले जा रहे थे मक्का की तरफ। 10,000 लोग थे उस वक्त, सन हिजरी 8 की बात है ये, और सन हिजरी 10 के आखिर में आप अलैहिस्सलाम हज्जतुल वदा के लिए, जो आपने हज फरमाया उस हज के लिए निकले। सिर्फ 2 साल का फासला, 8 में फतेह मक्का हुआ, 10,000 साथी आपके साथ थे, और 10 के आखिर में हज्जतुल वदा हुआ, उस वक्त आपके साथ मक्के जब मदीने से निकले उस वक्त थे, और फिर मिलते गए यहाँ तक के सिर्फ मदीने से मक्का पहुंचते 1,25,000 लोगों का मजमा हो गया। एक तरफ आप अलैहिस्सलाम की 23 सालों की मेहनत में 21 साल का नतीजा ये था कि 10,000 साथी फतेह मक्का के लिए साथ चलने वाले थे, और बाकी 2 साल जब अल्लाह की मदद और फतह नाजिल हो गई उसके बाद बाकी 2 साल के अंदर 1,25,000 का मजमा साथ होने वाला हो गया। तो ये खुली मदद और फतह थी। इस सूरत के अंदर इसको जिक्र किया गया है कि इदा जा नसरुल्लाह वल फतह, कि जब अल्लाह की मदद और फतह आ जाएगी, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, और जब आप देखें कि लोग इस्लाम के अंदर फौज दर फौज, गिरोह के गिरोह और बहुत बड़ी तादाद में लोग इस्लाम में दाखिल होने लग जाए, فسبح بحمد ربك واستغفر, तो उस वक्त आप अपने रब की हमद और अपने रब की तस्बीह बयान कीजिए और इस्तिगफार कीजिए। बेशक अल्लाह जल्ल शानहू आपकी इन दुआओं को, आपकी तौबा को, आपके इस्तिगफार को, आपकी तस्बीह और तहमीद को कबूल करने वाला है। तो ये तो इस सूरत का बैकग्राउंड और उसका तर्जमा था। अब इस सूरत में से मिलने वाला हमें पैगाम, हमें क्या क्या सबक और क्या क्या सीख इस सूरत से मिल रही है। बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि जैसे एक वाकया बयान कर दिया गया और बात पूरी हो गई, तो सिर्फ इतना नहीं है इस सूरत के अंदर। इस सूरत में अल्लाह जल्ल शानहू ने आप देखे कि अजीब अंदाज से बात फरमाई कि इदा जा नसरुल्लाह वल फतह,
कहना यह चाहते हैं कि जब फतेह मक्का हो जाएगी तो उसके बाद लोग इस्लाम में बहुत दाखिल हो जाएंगे, तो सिर्फ इतना सा कह देते हैं कि इदा जा अल फत्ह, कि जब फतेह मक्का हो जाएगी उसके बाद लोग इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे, कहना तो यही चाह रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद फतह से पहले नसरुल्लाह का लफ्ज लाए कि इदा जा नसरुल्लाह वल फत्ह, कि जब अल्लाह की मदद आ जाएगी और फतेह मक्का हो जाएगी। इसमें हमारे लिए एक पैगाम छुपा हुआ है। पैगाम क्या है? हमें यह समझाया जा रहा है कि जब जब भी तुम्हें अपनी जिंदगी में किसी भी मोड़ पर कामयाबी मिलेगी तो वो कामयाबी तुम्हारा अपना कमाल नहीं होगा, वो अल्लाह की मदद के जरिए से मिलेगी। इसलिए पहले अल्लाह की मदद का नसरुल्लाह का लफ्ज लाए कि पहले नसरुल्लाह लफ्ज अल्लाह की मदद की तरफ निगाह जाए। है मुसलमान जिसको जिंदगी के किसी भी फील्ड में, स्टूडेंट है इस एग्जाम में कामयाबी मिल रही है, तो अपनी मेहनत की तरफ, अपने पेरेंट्स की तवज्जो की तरफ, अपने टीचर्स की मेहनत की तरफ ना देखे, पहली नजर उसकी अल्लाह की तरफ जानी चाहिए कि अल्लाह के फजल और अल्लाह की मदद से मैं कामयाब हुआ। जो कारोबारी आदमी है, बिजनेसमैन है, उसे अपने बिजनेस डील में किसी वजह से कामयाबी मिल रही है तो उसको अपना टैलेंट और अपना बैकग्राउंड ना समझे, बल्कि वो समझे कि ये मुझे अल्लाह की तरफ से मदद मिली और इसकी वजह से ये सक्सेस मिली है। तो जिंदगी के हर मोड़ में किसी भी मुसलमान को जहां कहीं भी कामयाबी मिल रही है वो उसे अल्लाह की मदद समझेगा तो फिर वो बड़ी मुसीबत से बच जाएगा। क्या बड़ी मुसीबत? बड़ी मुसीबत है तकब्बुर, घमंड। जब आदमी ये सोचने लग जाता है जिंदगी के किसी भी फील्ड में उसे सक्सेस मिल रही है कि उसको फैमिली बहुत अच्छी मिल गई है और वो अपनी फैमिली में बहुत खुश है, उसे बिल्कुल केयरिंग और सपोर्टिव बीवी मिल गई है और उसके बच्चे बहुत खूबसूरत भी हैं, टैलेंटेड भी है और वो अपने स्कूल में, अपने मदरसे में बहुत सक्सेस हासिल कर रहे हैं और इसी तरह से उसको जिस जगह पर रह रहा है वहाँ बहुत अच्छा एटमोसफियर मिला हुआ है, अमन अमान मिला हुआ है, उसको कारोबार में भी और इनकम में भी बहुत तरक्की मिल रही है, अगर इसकी निगाह अल्लाह की तरफ ना हुई, ये अगर ये नहीं सोच रहा कि अल्लाह की तरफ से मिल रहा है, तो फिर उसे अपने आप के अंदर अपने आप को बड़ा समझना और ये समझना मेरी वजह से हुआ है, मैं कुछ हूँ, आई एम समथिंग की एक अंदर फीलिंग पैदा हो जाएगी, जिसको तकब्बुर कहते हैं। और तकब्बुर ये किसी भी इंसान के लिए बहुत खतरनाक चीज है और मुसलमान के लिए तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज, बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज। जिन लोगों ने इंसानों की फिलॉसफी और इंसानों की मेंटालिटी और उनके अंदर पैदा होने वाली सिफात, उनके अंदर इन सिफात की वजह से क्या क्या नुकसान और क्या क्या फायदे हासिल होते हैं, जिन लोगों ने इस पर रिसर्च किया है, ऐसे रिसर्च स्कॉलर ने इस बात को प्रूफ किया है कि जिस आदमी के अंदर तकब्बुर आ जाता है, जिस आदमी के अंदर घमंड आ जाता है, उसकी रूहानी तरक्की बिल्कुल बंद हो जाती है, एक इंच भी उसकी रूहानी तरक्की नहीं होती। चाहे वो नमाज पढ़ रहा हो, चाहे वो रोजे रख रहा हो, चाहे वो और दीन की चीजें कर रहा हो, लेकिन तकब्बुर है, रूहानी तरक्की स्टॉप हो जाएगी। तकब्बुर का मतलब क्या होता है? तकब्बुर का मतलब होता है कि आदमी अपने आप को कुछ समझे, अपने आप को बड़ा समझे। जब आदमी अपने आप को बड़ा समझता है तो फिर इसके साथ कितने गुनाह जुड़ जाते हैं। आप देखिए, जब अपने आप को बड़ा समझता है तो फिर वो औरों को हकीर समझना शुरू कर देता है। जिसके पास वो एबिलिटी नहीं है, जो उसके पास है, जो कमाल उसके पास है, वो किसी और के पास नहीं है। इसलिए कि ये बात तो हो नहीं सकती कि हर आदमी के अंदर हर कमाल हो। अल्लाह जल्ला शानों ने मुख्तलिफ फूल रखे है इंसानी इस बागीचे में, मुख्तलिफ किस्म के फूल रखे हुए हैं कि किसी के पास किसी चीज की सलाहियत ज्यादा है तो किसी के पास किसी और चीज की सलाहियत ज्यादा है। कोई कारोबार में बड़ा माहिर है तो कोई घर वालों को केयर करने में बड़ा माहिर है। इसलिए एक हदीस पाक में भी है और उसकी वजह से बुजुर्गों ने फरमाया है कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक फैमिली में, एक घर में चंद लोग होते हैं और जो आदमी ज्यादा कमाने वाला होता है या ज्यादा बिजनेस में ज्यादा रोल अदा करने वाला होता है या जो अपने घर के अंदर इनकम ज्यादा लाने वाला होता है, वो ऐसा समझता है कि मेरी वजह से सब कुछ होता है, और जो लोग इनकम करने में कम है या जो लोग बिजनेस में कम सक्सेस है, ऐसे लोगों को हकीर समझना शुरू करता है। हालांकि हदीस पाक में ये अल्फाज है
کہ انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، کہ تمہاری مدد کی جاتی ہے اور تمہیں روزی دی جاتی ہے تمہارے اندر جو کمزور لوگ ہیں ان کی وجہ سے. کیا پتا کہ میں کاروبار میں جو تجارت لگا کر بیٹھا ہوا ہوں، لوگ کسٹمر میری طرف بہت زیادہ توجہ کر رہے ہیں اور میں جو پلان بنا رہا ہوں سارے سکسیس ہو رہے ہیں. کیا پتا کہ یہ میری اپنی وجہ سے ہو رہا ہے یا میرے گھر میں بیٹھی ہوئی میری بیوی، میری ماں، میری بچیاں اور میرے گھر کے کمزور لوگ، میرے وہ بھائی بہن جو کسی طرح سے کمزور ہیں، ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اس لیے یہ اس سورت کا یہ پہلا ہی لفظ ہے، یہ ہمیں اس بات کا پیغام اور اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں جہاں کہیں بھی کسی بھی قسم کی فتح، کسی بھی قسم کی مدد، کسی بھی قسم کی سکسیس ملے اس کو اللہ کی طرف ریفر کرے. اس سے تکبر بند ہو جائے گا، آدمی یہ سوچے گا کہ اللہ کی طرف سے ملا ہوا ہے، اللہ کا شکر ادا کرے گا. شکر ادا کرنے سے ڈبل فائدے ہیں کسی بھی چیز میں. کسی بھی چیز میں ہم لوگ شکر، کوئی پوچھتا ہے کہ بھائی کاروبار کیسا چلتا ہے، بس اللہ کا شکر ہے، اور کبھی کھانا کھا لیا تو بس اللہ کا شکر ہو گیا. شکر پوری زندگی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور وہ صرف زبان کی بات نہیں ہے، شکر دل کا عمل ہے. شکر جو عمل ہے زبان کا نہیں ہے، دل کا عمل ہے. دل کے اندر صحیح معنی میں اس چیز کی قدر ہو، اس کو کہتے ہیں شکر. اللہ کی طرف سے جو نعمتیں ملی ہوئی ہے اس کی صحیح قدر ہو، یہ اس چیز کا شکر ہے. کسی نے میرے ساتھ احسان کر دیا، کسی نے میری مدد کر دی، کسی نے میرے کوئی کام آ گیا، تو اس کی صحیح معنی میں دل میں قدر ہو، اور اس قدر کے ساتھ جو بھی لفظ زبان سے نکلے گا وہ شکر بن جائے گا. حدیث پاک میں ہمیں ہمارے ساتھ کسی نے اچھا معاملہ کیا ہے، کسی نے کوئی ہمارے کام آ گیا ہے، کسی نے ہماری ہیلپ کر دی، تو اس کے لیے شکریہ کا بہت اچھا لفظ حدیث پاک میں ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اس میں شکریہ بھی ادا ہو جاتا ہے، اللہ کی طرف بھی توجہ ہو جاتی ہے، اور سامنے والے کو ایک دعا بھی مل جاتی ہے. عام طور سے لوگ کہ بھائی کوئی غیر مسلم کے ساتھ کوئی چیز ہوتی ہے تو ہم اس کو تھینک یو اور آبار کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں، مسلمان کے ساتھ ہوتا ہے تو شکریہ کہہ کے ختم کر دیتے ہیں. حالانکہ ہمیں سکھایا گیا کہ جزاک اللہ کہو یا جزاک اللہ خیرن کہو، کہ بھائی اللہ تمہیں بہترین بدلہ عطا کرے. اس میں شکریہ بھی ہو گیا، اس کا دل بھی رہ گیا، اس کو اللہ کی طرف سے دعا بھی مل گئی، اور اللہ کا لفظ اس کے اندر آ گیا جس کی وجہ سے ہمارا ذہن اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. کتنی پیاری تعلیم ہے ایک چھوٹی سی چیز کسی نے، اور یہ چیز ہمارے یہاں بہت کم ہے. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم بات بات میں جزاک اللہ کہنا، بات بات میں لوگوں کا شکریہ ادا کرنا، اس میں ہم بہت پیچھے ہیں. اس میں دو قومیں بہت آگے ہیں، ایک تو عرب لوگ جو عرب ہے ان کی عادت بہت ہے، جو اصل عرب ہے. میں 2012 میں میرٹھ میں تھا، میرے ساتھ 7 ملکوں کے عرب تھے الگ الگ. اب ٹیونس کے تھے، ٹیونس عرب ملک ہے، وہاں کے ایک چاچا تھے ہمارے ساتھ، تو وہ اتنا اللہ کا نام بار چھوٹی چھوٹی بات پر لیتے تھے. کھانے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک چیز جیسے روٹی ان کے پاس پڑی ہوئی ہے اور مجھے روٹی کی ضرورت ہے، تو میں ذرا اشارے سے روٹی لینے جا رہا ہوں تو انہوں نے میری طرف ٹرانسفر کر دی. کھانا تو کسی اور کا ہے، نہ اس کا ہے نہ میرا ہے، ہم دونوں کسی اور کے دسترخوان پر بیٹھ کر کھا رہے ہیں، لیکن روٹی کی پلیٹ یہاں پاس کر دی. اس پر 3-4 دعائیں، جزاک اللہ اور اکرمک اللہ، حیاک اللہ، بارک اللہ، یہ چیزیں ان کے اندر ہیں. ایک دوسری قوم ہے، یہ گورے لوگ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ لوگ بات بات پہ بہت شکریہ ادا کرتے لوگوں کا. اس کی وجہ سے وہاں جو مسلمان ہیں ان کے اندر بھی یہ عادتیں آئی ہوئی ہیں، تو بات بات پہ اب کسی نے جزاک اللہ کہہ دیا تو اب سامنے والا بھی اس کو ریپلائی میں اور دعا دیتا ہے کہ وَإِيَّا کا اللہ تمہیں بھی بہترین بدلہ عطا کرے. تو ایسا اس سورت کی پہلی آیت میں یہ ہماری مینٹالیٹی اس طرف لے جانے کی بات کی جا رہی ہے کہ جب بھی کوئی بھی کامیابی ملے اس کو اللہ کی طرف ریفر کرے، اس کا شکریہ ادا کرے، تو اس کی وجہ سے تکبر کی سخت بیماری سے ہم لوگ بچ جائیں گے. پھر اس صورت میں ایک اور چیز جو ہمیں بتلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ صورت پاک نازل ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو جب یہ صورت سنائی تو بہت سارے صحابہ تو یہی سمجھے کہ ماشاءاللہ کامیابی اور فتح کی بات کہی گئی ہے،
इसलिए खुश हो गए सब दिल से कि फतह की बात की गई, अब फतह मिल जाएगी। लेकिन जो लोग, जिनको हम कह सकते हैं कि जो बहुत ज्यादा गहराई के साथ इलम रखने वाले लोग होते हैं, या जिन लोगों की निगाहें जाहिरी अल्फाज से हटकर तहकी की निगाह होती है, ऐसे कुछ सहाबा थे जो इस सूरत में जिस बात की तरफ इशारा किया गया था उसे समझ गए। चुनांचे जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सूरत सहाबा के मजमे में सुनाई, तो एक दो सहाबी ऐसे थे कि जिनके चेहरे पर खुशी आई और खुशी के फौरन बाद इनके चेहरों पर और इनके, ऐसा कह लीजिए, इनके एटीट्यूड पर एक किस्म का गम सा जाहिर हो गया। जब पूछा गया तो उन्होंने बताया कि इस सूरत में कामयाबी और फतह की बात कही गई है, लेकिन इसके साथ साथ में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का दुनिया से तशरीफ ले जाना और आपकी तशरीफ भरी इस दुनिया से आपकी अलविदाई की बात कही गई कि दुनिया का दस्तूर है कि जिस आदमी को जिस काम के लिए भेजा जाता है, जब काम पूरा हो जाता है तो उसको वापस बुला लिया जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस मिशन को लेकर और जो आपको जिस काम के लिए आपकी बयासत की गई थी, आपको भेजा गया था, वो तकरीबन खत्म होने आया था और आप अलैहिस्सलाम का पैगाम जज़ीरतुल अरब में फैल चुका था और एक मजमुआ सहाबा कैसा तैयार हो गया था कि जो आप अलैहिस्सलाम का पैगाम पूरी दुनिया में आम करने वाले थे। तो यानी आपका काम पूरा हो गया। अब इस सूरत में कि जब आप देखें कि लोग इस्लाम में फौज दर फौज दाखिल हो रहे हैं, तो फिर आप अपने रब की तस्बीह बयान कीजिए, हमद बयान कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, यानी अब आपको दुनिया से तशरीफ ले जाना है, दुनिया से पर्दा फरमाना है आपको। तो ये बात इसमें कही गई थी। तो इसलिए आम तौर से जो आयतें हमें जिस तरह से नजर आ रही है कि भाई इस आयत में इसका तर्जमा ये है, उससे ये समझ लेना, एक तहकीक की बात होती है अंदर की, जो सारी चीजों को सामने रखकर समझ में आती है। और कभी कभी ये चीजें अल्लाह जल्ल शानु डायरेक्टली एक कल्बे मोमिन पर, एक ईमान वाले के दिल पर उतारते हैं कि इन आयतों में ये चीजें कही जा रही होती हैं। और जमाने के दिवार से अल्लाह जल्ल शानु ऐसे अहलुल्लाह पर और ऐसे पाक दिलों पर कुरान की तावील और तफसीर और कुरान का सही मफहम जो जमाने के अतबार से जरूरी ऐसा उतारते रहते हैं। इसलिए वो अल्लामा इकबाल का शेर है कि तेरे जमीर पर जब तक न हो, तेरे जमीर पर जब तक न हो नुजूले कुरान, इस किस्म के अल्फाज है, गिरा कुशा है न राजी न साहिब कशा। यानी जब तक तेरे दिल पर अल्लाह जल्ल शानहु की तरफ से कुरान का मौजूदा दौर के हिसाब से सही मफहूम न उतारा जाए, तब तक तुझे सिर्फ तर्जमा पढ़कर और सिर्फ तफसीरें पढ़कर तुझे वो बात समझ में नहीं आ सकती। तो एक ये चंद सहाबा थे जिनके दिलों पर अल्लाह जल्ल शानहु ने इस सूरत में ये भी उतारा कि इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से तशरीफ ले जाने का पैगाम दिया गया है। और चुनांचे ऐसा ही हुआ कि सूरत के नाजिल होने के बाद सिर्फ 80 दिन एक रिवायत के हिसाब से, और अगर इसको फतेह मक्का के फौरन बाद नाजिल होना समझो तो कोई 2 साल रह गए थे कि आप अलैहिस्सलाम उसके बाद दुनिया से पर्दा फरमा गए। इस सूरत के नाजिल होने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने अपने मामूल में फर्क ला दिया था। अपनी जिंदगी की जो रोजिंदा क्रिया हम कह सकते हैं, आपके जो रोजाना के मामूलात थे, इसमें आपने थोड़ा सा बदलाव लाया इस सूरत के नाजिल होने के बाद। इसलिए कि सूरत में कहा गया था कि जब आप देख रहे हैं कि अब इस्लाम फैल रहा है तो आप अल्लाह की तस्बीह बयान कीजिए, अल्लाह की हमद बयान कीजिए और इस्तिग़फ़ार कीजिए। तो आप अलैहिस्सलाम ने उठते बैठते चलते फिरते बार बार, वैसे भी आप अलैहिस्सलाम पहले अल्लाह का जिक्र खूब करते थे, लेकिन इस सूरत के नाजिल होने के बाद आपने और एक्स्ट्रा कर दिया कि सुभानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, इस किस्म के अल्फाज बार बार आप बोलते थे, बार बार पढ़ते थे। और आप अलैहिस्सलाम ने अपनी नमाजों के अंदर भी और इजाफा कर दिया। आप जो रात की नमाजें पढ़ते थे और ज्यादा लंबी लंबी नमाजें शुरू कर दी, यहाँ तक कि आपके पैर मुबारक पर वरम आ जाने लगा।
जब कोई कहते थे हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती या कोई और सहाबी कहते थे भाई आप अलैहिस्सलाम को कि इतना ज्यादा आप क्यों इसकी तकलीफ उठाते हैं, तो आप फरमाते थे कि मुझे इस सूरत में पैगाम दिया गया है कि मैं और ज्यादा करूँ। इसी पैगाम में हमारे लिए भी ये पैगाम है कि जिन लोगों को अब ऐसा नजर आ रहा है कि अब मेरी जिंदगी एक हद तक पूरी हो गई है, अब मेरे दुनिया से जाने के दिन आए हैं, और उसकी सबसे बड़ी निशानी है कि जब बालों का कलर बदलना शुरू हो जाए, सफेद बाल आना शुरू हो गए, या किसी तरीके से ऐसा महसूस होने लगा है कोई बड़ी बीमारी में मुब्तला है, डॉक्टरों ने ऐसा कह दिया है कि अब तुम दुनिया से जाने वाले हो, तो ऐसे लोगों को खास तौर से अपने आप को बहुत ज्यादा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करना है। वैसे तो सारे लोगों को अपने आप को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करना है, लेकिन जिनको किसी तरीके से मैसेज मिल गया कि हमें अल्लाह की तरफ अब बहुत जल्द बुला लिया जाएगा, उन लोगों को बहुत ज्यादा इसकी तवज्जो करनी चाहिए कि तस्बीह, तहमीद, इस्तिगफार और नमाजों की तरफ और ज्यादा तवज्जो, ये बहुत ज्यादा करना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि आम तौर से ऐसा होता है, सबके लिए नहीं होता, कभी कभी यहां तक भी सुनने में आता है कि जिन लोगों ने अपनी पूरी जिंदगी किसी जॉब में गुजारी या किसी सरकारी नौकरी में गुजारी या किसी प्राइवेट कंपनी में नौकरी में गुजारी, अब जिंदगी पूरी अब रिटायर हो रहे हैं, रिटायर होने पर बहुत सारा पैसा मिलता है, तो अब वो उन पैसों को ये सोच कर कि अब तो मेरी जिंदगी इस तरह से गुजरने वाली है और मैं कुछ कोई कारोबार और काम नहीं कर सकता, तो इन पैसों को फिक्स डिपोजिट में रखवा दो, उसका जो सूद आएगा उससे हम अपनी जिंदगी चलाएंगे। यानी आखिरी दिन अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होने वाले थे, उसकी बजाय वो आखिरी अपनी पूरी जिंदगी सूद पर गुजारना चाहता है, कितनी खतरनाक बात है। तो कभी कभी ध्यान न होने की वजह से कि आदमी आखिरी जिंदगी को भी इस तरह से बर्बाद करता है, तो अपनी आखिरी जिंदगी को बहुत ज्यादा तवज्जो देना है। ये सूरत का एक पैगाम था। इस सूरत में दो और पैगाम है, एक तो खास तौर से जिस मुल्क में हम रह रहे हैं और इस मुल्क की जो सोशल डाइवर्सिटीज है और इस मुल्क का जो पॉलिटिकल कल्चर है उसके हिसाब से भी इस सूरत में हमें बहुत ज्यादा और बहुत जबरदस्त पैगाम दिया गया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 21 साल मेहनत की और उसका नतीजा बहुत थोड़ा सा निकला, और 2 साल में एक साथ बहुत सारा नतीजा कैसे आ गया। यानी फतेह मक्का हुआ तो जाकर 6 साल हिजरी 8 के अंदर क्यों हुआ, पहले हो जाता। इस सवाल का जवाब और हमारे मुल्क के हालात कि हम भी इस मुल्क में फतह हासिल करना चाहते हैं तो हमें क्या रुकावट जो मक्के में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी वो रुकावट हमें भी यहाँ है, और हम उसको किस तरीके से कवर कर सकते हैं, जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस तरीके से कवर होगा हम इस मुल्क में भी फतह पा सकते हैं, और इस सूरत का ये पैगाम हम इस सूरत में भी समझ सकते हैं। लेकिन वो जरा तफसीली बात है, अल्लाह जल्ल शानू ने चाहा तो इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में बयान किया जाएगा कि अगले दर्स में इसको तफसील के साथ बयान किया जा सके। अल्लाह जल्ल शानू हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। ये हिजरी कैलेंडर जो बना है कि ये हिजरी साल रहेंगे, वैसे ये बनाया गया है तो सन हिजरी 15 में सैयदना हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने ज़माने में सबको जमा करके बनाया। अब लेकिन साल गिनना कहाँ से शुरू किया जाए, 1440 है तो ये 1440 अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद के 1440 है या आप अलैहिस्सलाम के नबूवत मिलने के बाद के 1440 है, तो गिनती कहाँ से शुरू हो रही है। उसी का मशवरा सहाबा से लिया गया था और सब सहाबा ने अपने अपने अलग अलग ओपिनियन दिए थे। इसमें सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का ओपिनियन ये था और बहुत परफेक्ट ओपिनियन ये था कि ये गिनती सालों की शुरू की जाए जिस दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना की तरफ हिजरत फरमाएं। इसलिए कि हिजरत एक ऐसी चीज है कि जिसकी वजह से इस इस्लाम को बढ़ावा मिला और इस्लाम पूरी दुनिया में फैला हिजरत की वजह से। तो हिजरत एक पूरा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को 2 हिस्सों में तकसीम करने वाली चीज है। मक्की दौर पूरा अलग है, मदनी दौर पूरा अलग है। तो हजरत अली की ये राय थी और हजरत अली की राय के मुताबिक हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने फैसला किया कि सालों की गिनती हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना हिजरत करने का जो दिन था उस वक्त से शुरू की जाए। यानी आज 1440 चल रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ जो हिजरत फरमाई उस बात को आज 1440 साल हुए। ये है इसके।
سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم.